तो कॉलेज इसलिए आना पड़ता है, वरना मेरा तो कोई इंटरेस्ट नहीं। पहले सिर्फ बाप की दौलत का नशा था, दौलतमश की मोहब्बत का नशा भी चढ़ता। तो जाहिर बात है हमारे तक तो यूं सर चढ़ के बोलेगी ना। बिल्कुल ठीक है भैया। आपको पता है सुबह मैंने सोच लिया निकला कोई यूनिवर्सिटी के लिए, लेकिन मैडम ने आगे से क्या कहा, अब तमश करनी है और वापस में भी उसके साथ आना। अब मैं नहीं जाऊँगी दोबारा कभी उसे करने। मुझे एक बात समझ में आती है, ये मामू ने इतनी आज़ादी क्यों दी हुई है इसे? पहले तो बहुत असूल परस्त बनती थी। ये बात तुम्हारे साथ मुझे मुझ पे और स्नो बराबर पे तो लाखों पाबंदियाँ लगाई हैं। वो मेरा पेट चपेट के मुलाजमों के पहरे में घर से बाहर जाने दिया जाता है। अब के बाद पढ़ने नहीं दिया तो लड़कियाँ ज़्यादा पढ़ लेंगी तो बराबरी करने लग जाए, बाहर की हवा नहीं लगनी चाहिए। अब देखो बस अपनी बेटी को आला तालीम के नाम पर मंगेतर के साथ हर जगह फिरने की इजाज़त दी, पूरा पूरा मौका दे। थोड़ी सी जाती है उसके साथ बाहर घूमने। मुझे एक बात समझ में आती है, अल्तमश को रुतबा में दिखाई क्या देते हैं? अल्तमश को रुतबा में सिर्फ मेहर अली खान की जायदाद नजर आई। वो जायदाद जो मेरी बेटियों के पास थी। मामा, आपको इसका काफ़ी सेंसिटिव नहीं लग रही है? रुतबा और अल्तमश के रिश्ते को लेकर आपको फील नहीं हुआ? औलाद की तकलीफ और महरूमी औलाद से ज़्यादा उसकी माँ को महसूस हुई। जो नाइंसाफियाँ मेरे साथ हुई सो हुई, लेकिन मैं अपनी औलाद के साथ नहीं। क्या मतलब मामा? कुछ नहीं, तुम जाओ उनके पास, उसका मूड खराब हो गया, या तो उससे बात करो। जाओ। तनवीर अली खान की बदूचाली है, तुमने नाम पर धब्बा लगाया है। तालीम के नाम पर घर से निकलने की इजाजत मिली थी तुम्हें रौनक अली खान, तो मुजारे के आवारा बेटे के साथ। शीरे साहब, मैं पोता जरा साइड पे करो। या फिर बाइक से कह दो कि अपना खोता साइड पे